दोस्तों स्वागत है फिर से एक बार आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों गाड़ी है मेरे पास हीरो होंडा की स्प्लेंडर प्लस। और दोस्तों क्या हो रहा है, गाड़ी जैसे ही चलती है तो दोस्तों पीछे के टायर में से नॉइज़ आ रहा है कि बहुत ज़ोर से जो है चेन जो है ये दोस्तों चेन कवर को घिस रही है। तो चेन कवर को मैंने बाहर निकाला है, आप देख सकते हो। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे आपको कुछ वाइट यहाँ पे कुछ दिख रहा होगा। ये जो कुछ भी आपको दिख रहा है ये क्या हुआ है दोस्तों, बेरिंग जो होती है इसके अंदर, चेन व्हील की बेरिंग जिसे बोलते हैं, इसका नंबर होता है 6203। तो दोस्तों ये जो बेरिंग है ये टूट गई है अंदर 101%। ये देखिए दोस्तों ये ऐसे हिल रहा है। एंड इसके वजह से दोस्तों हमारी गाड़ी जो है वो क्रॉस मतलब चेन व्हील ये क्रॉस घूम घूम के ये चेन जो है वो चेन कवर को पटक रहा था। एंड सेकंड थिंग ये कि यहाँ से अभी आपको ये ड्रम रबर की गैप दिख रही होगी। तो दोस्तों ये व्हील बेरिंग जाने के वजह से अभी ये रबर भी दोस्तों हमें चेंज करना पड़ेंगे। तो दोस्तों किस तरीके से क्या क्या करते हैं, सबसे पहले हमें जो इसका टायर बाहर निकाल के ले लेना है। सिंपली हम टायर को बाहर निकालेंगे जिस तरीके से मैंने आपको टायर की प्रोसेसिंग बताई है निकालने की, उसी तरीके से। तो वो साइड में दोस्तों 17 नंबर का नट होता है, नीचे दोस्तों ब्रेक पट्टी का दोस्तों नट होता है 13 या 12 नंबर का, एंड पीछे दोस्तों 14 नंबर का ब्रेक रॉड का दोस्तों जो है नट होता है। ये तीनों नट्स को निकालेंगे, ये एक्सल को बाहर खींचेंगे एंड देखते हैं दोस्तों ड्रम रबर की क्या कंडीशन है, बेरिंग की क्या कंडीशन है। फटाफट से इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो दोस्तों इसके एक्सल को मैंने लिया है बाहर। अभी दोस्तों फटाफट से इसका टायर निकालता हूँ बाहर। अभी दोस्तों नाइट है, यहाँ पे दोस्तों लाइट नहीं है। दोस्तों इसे मैंने ले लिया है बाहर। एंड इसके लाइनर भी दोस्तों पूरे ख़त्म पड़े हुए हैं, देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों हमें लाइनर से कोई मसला नहीं है। हमारा प्रॉब्लम दोस्तों ये देखिए दोस्तों, ये रबर की क्या कंडीशन है। मैं आपको थोड़ा पास से दिखाता हूँ, करीब से। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, ये टूटा पड़ा है। सारे रबर्स जो है ये अभी हमें रबर नए डालने पड़ेंगे, चेंज करने पड़ेंगे। तो फ्रेंड्स रबर को करते हैं चेंज, लेकिन मेन प्रॉब्लम अभी तक हमारा सॉल्व नहीं हुआ। और ये देखिए दोस्तों, ये बेरिंग के अंदर से किसी ने यहाँ पे पतरा डाल के बेरिंग ठोका हुआ है, यानी कि ये साइड में जो दोस्तों बेरिंग का जो गाला होता है वो दोस्तों बढ़ चुका है। ठीक है, तो ये दो प्रॉब्लम है इसमें। एंड थर्ड थिंग यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए ये प्ले को हमें ख़त्म करना है। फटाफट से इसे भी बाहर निकाल लेता हूँ दोस्तों। इस नट को हम करते ही लूज़। 23 mm का स्पैनर यहाँ पे लगता है दोस्तों। इसे निकालते बाहर। ये दोस्तों मिट्टी जाके दोस्तों जाम होते हैं नट्स, कभी कभी निकलते भी नहीं है। और आप इस पे अगर ठोक पीट करेंगे तो दोस्तों ये स्लिप हो जाते हैं। बहुत नाजुक चीज़ है ये, जितनी दिखती उतनी हार्ड नहीं है। ये देखिए अभी ये निकल चुका है। अभी इसे मैं बाहर ले लेता हूँ दोस्तों। ये बहुत टाइट है अंदर, हम इसमें थोड़ा हैमर का इस्तेमाल करेंगे। तो हैमरिंग करके भी ये जा नहीं रहा है, थोड़ा सा एक्सल से हम इसको इस तरीके से पुश करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स चला गया। एंड यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दोस्तों बेरिंग जो है वो टूट के जा चुका है कहीं और पे, ये देखिए। तो ये सारा हमें अभी इससे बाहर ले लेता हूँ यहाँ से। ये देखिए दोस्तों, इसकी हालत देख सकते हो। तो फ्रेंड्स इसे अभी बाहर तो ले लिया, इस पन्नी को निकालना पड़ेगा, ऑयल सील को निकालना पड़ेगा। और दोस्तों ये सारे जो नट्स है ये सारे ख़त्म हो गए दोस्तों। ये देखिए इसे तो बाहर निकाल लिया। अभी दोस्तों मेन जो काम है इस बेरिंग को बाहर निकालना, जो कि बहुत बड़ा डिफ़िकल्ट है। तो फ्रेंड्स क्या करता हूँ, यहाँ पे ऐसे एक स्पैनर रखता हूँ, स्पैनर पे इसे हम ऐसे रखेंगे
और इसे अभी हमें हैमरिंग करना पड़ेगी, लेकिन उसके लिए एक्सेल की ज़रूरत पड़ेगी। इस एक्सेल को हम ज़्यादा दोस्तों जोर नहीं लगा सकते, ये बस टेम्परेरी मैंने यूज़ किया था। तो फटाफट से दूसरा एक्सेल लाता हूँ, यहाँ पे काम चालू करते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने ला दिया है, अभी देखते हैं दोस्तों ये निकलता है क्या। अगर दोस्तों नहीं निकला तो फिर हमें जो है ये वेल्डिंग वाले के पास से, खरात वाले के पास से करके लेना पड़ेगा। तो दोस्तों ये निकल रही है बेरिंग, हम इसे प्रॉपर बाहर निकाल देते हैं। एक कॉलर जो है वो अंदर टूट गई है, ये देखिए, इसे भी बाहर ले लेते हैं। इसे रखना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स सक्सेसफुली जो है ये बाहर आ चुकी है बेरिंग। अभी दोस्तों लगाते हैं यहाँ पे नया वाला बेरिंग। बेरिंग का मैंने आपको नंबर बताया था दोस्तों, तो बेरिंग मैंने आरएमपी की ला दी है। तो बेरिंग को हम यहाँ पे अभी मूव करेंगे। फटाफट से दोस्तों इसे ऐसे, जब तक दोस्तों इस तरीके का नॉइज़ ना आए तब तक आपको इसे ठोकना है। और फ्रेंड्स अब इस पे लगाते हैं ऑयल सील। ये ऑयल सील के ऊपर दोस्तों ये रबर आएगा, सॉरी ये हमारा डिस्टेंस आएगा छोटा वाला। एंड अभी उस पर इसे यहाँ पे ऐसे लगाते हैं। एंड ये जो हमारा हाफ एक्सल है इसको इसमें से डाल देंगे, इसमें अभी इसको डाल देंगे। एंड कुछ इस तरीके से हमें यहाँ से इसे थोड़ा अभी हमें हैमरिंग करना पड़ेगा। तो इसको कुछ इस तरीके से बैठ गया। अभी इसके ऊपर हमारा एक चेन एडजस्टर आएगा, चेन एडजस्टर बैठ गया। अभी यहाँ से इसे करते हैं टाइट। तो दोस्तों ये नट को हम यहाँ पे अभी लगा देते हैं, जिस तरीके से हमने इसे निकाला था। अगर दोस्तों एक टेढ़ा बैठेगा तो बहुत बड़ी समस्या कर सकता है, तो इसे एकदम आराम से दोस्तों बिठाए। देखिए दोस्तों बैठने में कभी कभी दिक्कत करता है, लेकिन आपको इसे प्यार से आराम से बिठाना होगा, बैठ जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों अभी इसे करते हैं टाइट। ऐसे दोस्तों अभी मुझे थोड़ी इसकी सेटिंग बढ़ानी पड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ से अभी थोड़ा सा सेट कर दूंगा इसे, ताकि हमारी चेन जो है वो प्रॉपर रहे। तो फ्रेंड्स अभी जो है इसके ड्रम रबर भी दोस्तों नए वाले इसमें लगा देते हैं। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से। तो चारों रबर्स को मैंने लगा दिया। अब सिंपली मैं इसे जो है टायर को अंदर फिटिंग कर दूंगा। फटाफट से अभी फिटिंग करके ले लेता हूँ, एंड फाइनल रिजल्ट मैं आपके सामने आपको बताता हूँ ये मेरा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ या नहीं। तो सारा कुछ अभी मैंने फिटिंग कर लिया। यहाँ पे देखिए दोस्तों नॉर्मल भी दोस्तों प्ले नहीं रहा इसमें, मतलब दोस्तों प्रॉब्लम हमारा 101% बेरिंग का ही था। अभी टायर की भी मूवमेंट देखिए फ्रेंड्स, एकदम फ्री हो रही है एंड एकदम प्रॉपर हो रही है। तो फ्रेंड्स अभी मैं इसका चेन कवर लगा देता हूँ।
तो अगर दोस्तों कभी दिक्कत ऐसे आपके साथ होती है तो ये बेरिंग और ड्रम रबर को दोस्तों ज़रूर चेक कर लेना। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब और यूट्यूब चैनल फॉर मोर इंटरेस्टिंग वीडियोज़ रिलेटेड बाइक एंड स्कूटर्स।